ये देखिए जी, ये गाड़ी जो है ना, ये गुजरात से आई है हमारे पास। साउंड प्रॉब्लम है, इसको इसके टैपर बनाएंगे। आप हमारे साथ साथ रहिएगा। इसका साउंड ठीक नहीं है, खोली रखो। इसका साउंड ठीक नहीं है जी। इंशाल्लाह हम साउंड बनाएंगे और आप हमारे साथ साथ रहिएगा। आपको दिखाएंगे कि इस गाड़ी का साउंड कैसे है। अगर किसी बंदे को कोई मालूमात चाहिए हो गाड़ी के मामले में तो हम हाज़िर हैं जी। जितनी मालूमात है वो आपके साथ शेयर करेंगे। और ये देखें, हमारी टीम जो है इसके ऊपर लगी हुई है। अभी इसका टैपर कवर खोलेंगे ऊपर से। सिर्फ टैपर कवर खोलेंगे जी और इसके टैपर बनाएंगे। और हमारे साथ साथ रहिएगा। अरसलान मैं तेरी वाली साइड पे देता बेटा। बस कर तू भी। अरे बड़ी साफ थी। हाँ जी सर, इंग्लैंड लेकिन सामने से लैपटॉप हो गया।